हेलो दोस्तों, आज हमारे यहाँ बारिश हुई है। तो हमारी दादी बोल रही थी बारिश हो, तो आज हो चुकी है। तो यहाँ पर देखिए पानी बुढ़ चुका है। तो दोस्तों ये नीम है, ये भी नीम है, और ये हमारी गाय की नादी पर पानी बुढ़ चुका है। जो हमारी गाय यहाँ पर बन्हाती है, तो यहाँ पर पानी बुढ़ चुका है। नल का रास्ता भी ब्लॉक हो चुका है, पानी बुढ़ चुका है। और आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, उसका नाम कमेंट में ज़रूर बताएं। ये कौन सा पेड़ है, आप कमेंट में इसका नाम ज़रूर बताना। तो सब लोग सोच रहे थे कि पानी आए, तो हमारे यहाँ पानी बहुत तेज़ से बरसा है, जो कि हमारा धान ऑलरेडी लग चुका था। इसलिए हमारे धान का बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है। आपकी तरफ बारिश हो रही है या फिर नहीं, कमेंट में बताइए। और बारिश से एक फ़ायदा और होता है, हमारी मुर्गियों को कीड़ा मकोड़ा मिल जाता है। और हमारे रोड पर पानी भी भरा हुआ है, ज़्यादा पानी हो चुका है। तो हम साइकिल नहीं निकालेंगे। तो आप देखिए बहुत सा पानी बुढ़ चुका है। देखिए तुम्हारी प्यारी हम सबकी प्यारी, ओ प्यारी प्यारी, ओ प्यारी प्यारी। जय राधे राधे, जय राधे राधे, जय राधे राधे, जय राधे राधे। आइए श्री धाम वृंदावन में प्रवेश करिए। वृंदावन में सुंदर। और ये हमारे मुर्गी वाले चाचा का घर है, जहाँ से मुर्गा वो ले जाते हैं। और ये सकड़ी है जिस पे से मुर्गा लेकर जाते हैं मुर्गी। और ये उनका घर है। और यहाँ पर वो गाय वगैरह बांधते हैं। और ये हमारा पेड़ जिस पर पानी भर गया है, सारा पानी है इसलिए ये लटक गया है। और ये हमारी पुरानी साइकिल जो इधर उधर आने जाने में काम देती है। बरसाने वाली राधे, श्री राधे राधे राधे, बरसाने वाली राधे। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि बहुत